गाड़ी हो सब हो जाने नहीं है। हम बताएं थोड़ा सा हो जाएगा। ये टायर जो रखा हुआ है सब जमीन का टायर हार्ड है, ये टायर को दबाता नहीं है। तो क्या ड्राम में रखेगा रिंग में? हाँ अरे थोड़ा ऊंचा नीचे इतना फंसा रहता है, जब तक वो टायर हार्ड है ना टायर जब तक दबाएगा नहीं तो भाई क्या बोल रहा अब्दुल भाई? जरा सा रोक के खींचो एक बार, मजा क्या बात टायर सर पर जमीन जमीन होता है पहले टायर सर पर बन जा रहा क्रॉस होगा टायर को जरा सा साफ लगा तब